गाइस मेरे पास एक एम्पलीफायर है, मैं दिखाता हूँ उनको। ये देखो एक एम्पलीफायर है, तो इसमें साउंड की दिक्कत है। इसमें साउंड क्लियर नहीं आ रहा है। बाकी सब ठीक है, सब कुछ ठीक है, साउंड क्लियर नहीं आ रहा है। बेस जैसे मैं वॉल्यूम आधा करूँगा उसके बाद बेस और साउंड फटता है, बहुत ही ज़्यादा फटता है साउंड। तो भी इसको मैं खोल लिया, ढक्कन वक्कन खोल लिया। तो इसको अभी चेक करेंगे। चेक करने के बाद उसका फॉल्ट आएगा तो फॉल्ट को पकड़ेंगे, उसके बाद चेंज करेंगे, कंपोनेंट को चेंज करेंगे। तो इसको साउंड सुना के देखा था। बहुत ही ज़्यादा साउंड पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा। थोड़ा करोगे तो बढ़िया आएगा साउंड, और ज़्यादा करोगे तो साउंड फटने लगता है। तो इसको रिपेयर करूँगा अभी, रिपेयर करके इसको बेच दूँगा मैं।